الرحمن الرحيم وبه نستعين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه إنا أنزلناه في ليلة مباركة حاضرين گرامی رواماہ یعنی جو مہینہ اسلامی کیلنڈر کے حساب سے چل رہا ہے وہ ہے اسلامی کیلنڈر کا آٹھواں مہینہ رمضان المبارک سے پہلے والا مہینہ شعبان ہے۔ عام طور سے مسلمانوں میں یہ بہت مشہور ہے کہ جب رجب کا مہینہ شروع ہوتا ہے تو ایک دعا گردش کرتی ہے کہ یہ دعا رجب میں پڑھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ تو ہمارے رجب میں برکت دے اور ہمیں رمضان تک پہنچا، جبکہ یہ دعا کسی صحیح سند سے صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے۔ اور یہ بھی ایک حدیث عام طور سے سرکولیٹ ہوتی ہے کہ شعبان یہ گویا کہ امت کے لیے امت کا مہینہ ہے، رجب امت کا مہینہ ہے اور شعبان نبی کا مہینہ ہے، رمضان یا اللہ کا مہینہ ہے۔ اس طرح کے الفاظ کے ساتھ بھی حدیث صحیح نہیں ہے، سب اللہ کے مہینے ہیں۔ اور شعبان کے مہینے میں اس کی جو اہمیت اور فضیلت ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو حدیث مروی ہے شعبان کی فضیلت کے سلسلے میں، جو حدیث صحیح سند سے ثابت ہے وہ ہے، سنن اور مسانید کی روایت ہے، نسائی وغیرہ میں ہے، اور امام مندری نے ترغیب و ترہیب میں بھی اس کا ذکر فرمایا ہے، شیخ البانی نے اس روایت کو صحیح قرار دیا کہ صحابی رسول اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہما پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول کیا بات ہے کہ میں آپ کو رمضان شعبان میں کثرت سے روزہ رکھتے ہوئے دیکھتا ہوں، کہ کبھی پورا مہینہ ہی آپ روزہ رکھ لیتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں، یاد رکھو، ذاک شہر یغفل عنہ الناس، یہ ایک ایسا مہینہ ہے جس کے بارے میں لوگ غافل ہو جاتے ہیں، غفلت میں پڑے رہتے ہیں۔ یہ مہینہ ایسا ہے، اس مہینے کے بارے میں لوگ غفلت کے شکار ہو جاتے ہیں، جو کہ رمضان سے پہلے ہیں، رمضان آ رہا ہے، اس کے استقبال میں، اس کی تیاری میں اس مہینے سے غافل ہو جاتے ہیں۔ جبکہ کہا کہ یہ ایسا مہینہ ہے ترفع فیہ الاعمال، اعمال نامہ اللہ کے پاس پیش کیے جاتے ہیں، سال بھر کے اعمال اللہ کے پاس، اللہ کی بارگاہ میں شعبان کے مہینے میں پیش ہوتے ہیں۔ تو نبی نے فرمایا تو میں چاہتا ہوں، میری یہ خواہش ہے کہ میرے اعمال اللہ کے پاس پیش ہو اور میں روزے کی حالت میں رہوں، روزے کی حالت میں رہوں، اس لیے میں کثرت سے روزہ رکھا کرتا ہوں۔ حاضرین، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس مہینے میں کثرت سے روزہ رکھنے کی حکمت اور اس کی وجہ ہم نے معلوم کر لی، وہ یہ ہیں کہ اس مہینے میں اعمال پیش ہوتے ہیں۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پورا مہینہ یا اکثر و بیشتر مہینہ روزہ رکھتے تھے، ہمارے لیے اللہ کے رسول نے کیا تعلیم دی ہے؟ ہمارے لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
इदं तसफ शाबान फला तसोमो, जब शाबान का महीना आधा गुजर जाए तो रोजा मत रखो। तो 15 तक हमें गुंजाइश है, और उसमें भी अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि देखो जुमा और हफ्ता रोजा मत रखो। जुमा ये मोमिनों के लिए ईद है, हफ्ता ये यहूदियों की ईद है। यहूदी लोग उस दिन रोजा रखते हैं, तुम उनकी मुखालफत में रोजा मत रखो, और जुमा के रोज ईद है इसलिए रोजा मत रखो। इससे मालूम होता है कि इन 15 दिनों में भी हमें चाहिए कि हफ्ता और जुमा को रोजा ना रखें। जो आदमी पहले से उसकी आदत थी कि वो हर महीने के 13, 14, 15 अय्यामे 20 वाइट डेज के रोजे रखते थे, वो रखें। 15 के बाद भी अगर कोई पीर जुमेरात का रोजा रखता था, 15 के बाद भी पीर जुमेरात आएंगे रोजा रख सकता है, कोई हर्ज नहीं है। तो इस महीने में रोजा रखना चाहिए। अब इसके अलावा इस महीने की फजीलत के बारे में कोई दीगर हदीस सही नहीं है, सिर्फ इतनी ही है। अब इसको सामने रखकर अगर आप ये सोचें कि भाई इस महीने में नामाए आमाल पेश होते हैं, तो क्या इसकी 15 तारीख को जागना है, शब्बाशी करना है और दूसरे रोज रोजा रखना है? ये आप अपने जहन और दिमाग का पुलाव है ये, क्योंकि इबादत करने के लिए याद रखिए तरीका नबी का होना चाहिए। क्या सहाबा और नबी, सहाबा के सामने यह हदीस आई थी, उन्होंने ही रिवायत की है, तो सहाबा ने क्या किया है? खास तौर से अगर किसी की आदत नहीं है, वो पीर जुमेरात को रोजा नहीं रखता है, हर महीने के वाइट डेज रोजा नहीं रखता है, सिर्फ शाबान में 15 तारीख को रोजा रखता है, यह गलत है, सही नहीं है। क्यों? इसलिए कि वो इसको शबे बरात समझ के रखता है, जबकि शबे बरात की कोई हकीकत ही नहीं है, शबे बरात नहीं बल्कि शबे विदात है। इस रात को जागना, दूसरे दिन रोजा रखना, ये सलफ सालेहीन से सहाबा इकराम से साबित नहीं है, उन्होंने भी हदीस पढ़ी। और अगर आप ये सोचे कि भाई इसकी बड़ी फजीलत है, हां इस रात, यानी ये तो हुआ शाबान के मुकम्मल शाबान की बात है, अब शाबान में 15 तारीख के ताल्लुक से क्या रिवायतें आती है? शाबान के 15 तारीख के ताल्लुक से खसूसियत के साथ कोई रिवायत सही सनद से साबित नहीं है। वो जो कहते हैं इस रात में अल्लाह ताला मगफिरत फरमाता है, इस रात में रोजी रोटी की तकसीम होती है, और सूरह दुखान की आयत जो मैंने आपके सामने पढ़ी है, आयत नंबर 3, जिसको पढ़ के सुनाकर कहते हैं इस रात में तकदीर का फैसला होता है, ये सब बेबुनियाद बातें हैं। इसके नाम से ही जाहिर है कि ये फारसियों की बिदात है। शब बरात ये फारसी लफ्ज है और शरीयत अरबी जबान में है। कुरान और हदीस में कहीं भी लैलतुल बरात नहीं है, लैलतुल बरात कहीं भी नहीं है, लैलतुल कदर है, लैलतुल बरात नहीं है। तो ये बाद में लोगों के बनाया हुआ निजाम होगा, बनाई हुई कोई बिदात और खुराफात है। एक रिवायत आती है इब्ने माजा वगैरह की, जिसके बारे में शेख अल्बानी रहमहुल्ला तहसीन करते हैं, दीगर उलामा ने उसको भी ज़ईफ करार दिया है, कि 15 शाबान की रात को अल्लाह ताला अपने मखलूकात की तरफ झांकता है, देखता है, सारों को माफ करता है, दो को माफ नहीं करता है, एक है मुशरिक, दूसरा है मुशाहिन, यानी जिसके दिल में किसी मुसलमान के ताल्लुक से कीना कपट हसद बुग्ज नफरत है, इन दोनों को अल्लाह माफ नहीं करता है। अब इतनी ही हदीस, पहली बात तो ये भी इस रिवायत में भी कलाम है 15 शाबान वाली तारीख के साथ, और अगर इसको मान भी लिया जाए सही है, तो भाई 15 शाबान को अल्लाह माफ करता है, भाई सबको झांक के देखता है, माफ करता है, तो क्यों ना हम उस रात को जागे? ये क्यों ना हम जागे, आपको इख्तियार नहीं है कुछ एक्स्ट्रा करने के लिए। नबी से आगे बढ़ जाएंगे तो याद रखो, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुक़द्दिमू बैना यदैल्लाहि व रसूल, अल्लाह उसके रसूल से आगे बढ़ने की कोशिश मत करो, तो तुम्हारे आमाल बर्बाद हो जाएंगे, तुम्हें पता भी नहीं चलेगा। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल वला तुबतिलू आमालकुम, ऐ ईमान वालो अल्लाह उसके रसूल की इताअत करो, अपने आमाल को बर्बाद ना करो। यानी अल्लाह उसके रसूल के तरीके पर नहीं है तो हमारे आमाल अल्लाह के पास काबिले कबूल नहीं होंगे। और मैंने इस ताल्लुक से खुतबे में तफसील के साथ आपको बताया
कि किस तरह से हमारे आमाल नबी के तरीके के मुताबिक होना चाहिए। क्या सहाबा इकराम के सामने हदीस नहीं आई थी? क्या उन्होंने 15 शाबान को जागा है, दूसरे दिन रोजा रखा है? नहीं। उसकी दलील क्या है? जैद बिन असलम एक ताबेई है, वो फरमाते हैं, अदरक तो खमसीन अमिन मशाइकिना, मैंने अपने मशाइक और ताबेई के मशाइक, उस्ताद कौन है? साहबा। मैंने 50 साहबा इकराम को पाया जो मेरे असातिदा में से हैं, और उनमें से किसी को मैंने नहीं देखा कि इस रात का एहतमाम करते हुए, कोई भी इस रात की तरफ तवज्जो ही नहीं देते थे। और अगर आप कहें भाई इस रात में तो मगफिरत होती है तो क्यों ना जागें? एक तो पहली बात, यह हदीस ज़ईफ है। मैं आपको सही हदीस सुना देता हूं, तिर्मिजी की सही हदीस है। तिर्मिजी की सही हदीस है कि अल्लाह तबरक तआला हर पीर और जुमेरात को करीबी आसमान की तरफ आता है और सारी मखलूकात को देखता है और सबको माफ करता है, दो को माफ नहीं करता, मुशरिक और मुशाहिन। हूबहू अल्फाज हैं और ये रिवायत सही है। अब बताओ आप कह रहे हैं 15 शाबान को जब मगफिरत की रात है, अल्लाह माफ करता है, तो क्यों ना जागे? तो हम आपको सवाल करेंगे, हर पीर और जुमेरात को भी ये हदीस है, तो हर पीर और जुमेरात को क्यों ना जागे? है ना, जागो हर पीर जुमेरात को। फजीलत होने का मतलब ये नहीं कि जागना है, और ये पीर जुमेरात नहीं, हर रात ये होता है। सही बुखारी की हदीस है, यनज़िलु रब्बुना इला समाई दुनिया, हमारा रब जो करीबी आसमान की तरफ उतर के आता है, हर रात आके अल्लाह तबरक तआला वही काम करता है कि देखो सबको माफ करता, मुश्रिक और मुशाहिन को माफ नहीं करता, तो हर रात जागो नहीं है। इससे ये मालूम हुआ है कि 15 शाबान ना उसको जागना है, ना उसकी अहमियत है, ना ये तकदीर वाली रात है। अल्लाह ने कहा कि हमने कुरान को नाजिल किया मुबारक रात में, और उस रात में फी आयुफरा को कुल्लु अमरिन हकीम, उस रात में तकदीर का फैसला होता है। जिस रात में कुरान का नुजुल हुआ है, कुरान किस में नाजिल हुआ है? रमजान के महीने में ना, शहर रमजान अल्लज़ी उन्ज़िला फीहिल कुरान, और उसमें भी तकदीर वाली रात कौन है? लैलतुल कद्र है, लैलतुल कद्र खैर मिन अल्फ शहर। तो उस आयत में, सूरतुल दुखान की आयत में जो बात बताई गई वो रमजान के शबे कदर के ताल्लुक से है, ना कि शबे बरात के ताल्लुक से। लोग खींच तान के लाके यहां ठोसते हैं, जबकि एक मामूली आदमी से भी पूछो कि भाई अल्लाह तो शुरू में कह रहा है इन अनज़लनाहु फी लैलति मुबारका, हमने इस कुरान को लैलए मुबारका में नाजिल किया है, तो कुरान तो रमजान में नाजिल हुआ, शाबान में नहीं हुआ। आखिरी एक हदीस सुन ले जो कि सही हदीस है और उससे इस्तदलाल करने की कोशिश करते हैं। सही मुस्लिम की रिवायत है, अम्माइश रदील्ला ताला आना फरमाती है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रात उठे, उठने के बाद बकी कब्रस्तान गए, जिसको लोग जन्नतुल बकी बोलते, जन्नतुल बकी उसका नाम नहीं है, अल बकी अल गरकद। नबी के जमाने में वहां पर बरगद के दरख्त थे, बनियान ट्रीज बहुत थे, इसलिए उसका नाम है बकी अल गरकद। गरकद के माने बरगद है, आज इसको अलबकी कहते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां गए, बहुत देर तक दुआ करके वापस आए, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि लोगों देखो क्या हो गया है, अल्लाह की कितनी नेमतें बख्शिशें नाजिल हो रही है, लोग ख्वाब गफलत में सो रहे हैं। तो अब ये इसको क्या करते हैं, लाते हैं 15 शाबान के रात को ठोसते हैं। सही मुस्लिम की इस रिवायत में आपको आगे पीछे कहीं भी तारीख और डेट के बारे में पता नहीं है, बिल्कुल नहीं है। ये आम हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रात किए। दूसरी हदीस में उसकी वजाहत है कि आप कब किए, कहा कि आपकी वफात से चंद अय्याम पहले, आपकी वफात से चंद अय्याम पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकी गए दुआ करके आए। क्यों? ये सोच करके, मैं अब तो दुनिया से जुदा होकर जा रहा हूं, मेरे वो जानिसार साहब इकराम जो बकी में मदफून है, चलो उनके लिए दुआएं मगफिरत करके आते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उहद के मैदान में गए, उहद में आपके 70 जानिसार जो वहां पर मदफून है, उन शुहादा को खराज तहसीन देकर आए, उनके लिए दुआ करके आए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामूलात में तब्दीलियां आने लगी थी। आपने सहाबा इकराम से कहा कि मुआज बिन जबल को यमन भेजते हुए शायद का आइंदा साल तुम्हारा गुजर मेरी मस्जिद और मेरी कब्र के पास से हो, तुम्हारे साथ मेरी मुलाकात ना हो। यह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी अय्याम की बात थी। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल कब हुआ?
12 रबीउल अव्वल को, रबीउल अव्वल से पहले क्या महीना है? सफर का महीना, उससे पहले मुहर्रम का महीना, उससे पहले जुलहिज्जा, उससे पहले जुलकादा। तो याद रखिए ये महीना अभी तो नहीं आ रहा है, शाबान बहुत पीछे है। तो नबी की वफात से चंद आयाम पहले की बात है, जैसे मुस्लिम की हदीस है, इससे मालूम होता है कि ये शाबान वाली बात नहीं है। शाबान में लाके इसको जोड़ना बिल्कुल गलत बात है। शाबान 15 शाबान की फजीलत के ताल्लुक से बहुत सारी रिवायतें हैं, लेकिन सब ज़ईफ है। ये जो लोग कहते हैं कि इतनी ज़ईफ हदीसें मिलकर कुछ ना कुछ तो उसकी हकीकत समझ में आती है, ये गलत बात है। याद रखो, सारे ज़ईफ मिलकर ज़ईफ ही होती है, सही नहीं होती है। और जब तक कोई सही हदीस ना मिले उस पर अमल करना ये बिदात में शुमार हो सकता है। इसीलिए बहुत सारे अहले इल्म ने इसको बिदात में भी शुमार किया, खासकर किसी रात का एहतमाम करना, जागना, रोजा रखना, ये क्योंकि नबी से साबित नहीं है, और जो नबी से साबित नहीं है सवाब की नीयत से इसे काम करना बिदात है। और इस रात की फजीलत नहीं है, इस हदीसों में मुशरिक की कबाहत और मजम्मत है और मोमिन की फजीलत है कि तौहीद परस्त इंसान इस रात में सोया भी रहा तब भी अल्लाह उसको माफ करेगा। जिसका दिल साफ है अल्लाह उसको माफ करेगा, जिसके दिल में कीना है, शिर्क करने वाला है, रातों रात जाग ले अल्लाह ताला माफ नहीं करेगा, उल्टा गुनाह होगा बिदात और खुराफात अंजाम देने के लिए। दुआ रब्बुल आलमीन से अल्लाह तबरक तआला हमें और आपको मनहज सलफ पर चलने, सहाबा इकराम के तौर तरीके पर चलने, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नत के मुताबिक इबादतों को अंजाम देने की तौफीक अता फरमाएं। बिदात खुराफात अल्लाह ताला में महफूज रखें और शरीयत में अकल और दिमाग लड़ाने से भी महफूज रखें। आमीन। सुभानकल्लाहुम्मा हम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका वअतूबु इलैक। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।